हेलो फ्रेंड, इस टॉपिक के अंदर हम इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन का कॉन्सोनेंट साउंड पढ़ेंगे। तो प्लीज वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें नए ट्रिक हैं। तो प्लीज व्यंजन, जिसे इंग्लिश में कॉन्सोनेंट कहा जाता है। वैसे व्यंजन होता क्या है, चलो आओ उसका डेफिनेशन देखते हैं। व्यंजन जिन वर्णों का उच्चारण स्वर की सहायता से होता है उन्हें व्यंजन कहते हैं। अब इंग्लिश में देख लेते हैं। इंग्लिश में कॉन्सोनेंट कहा जाता है कैरेक्टर दैट आर प्रोनाउंस्ड विद द हेल्प ऑफ वॉवल आर कॉल्ड कॉन्सोनेंट। हिंदी में व्यंजन 40 होते हैं और इंग्लिश में 21। हमें इंग्लिश वाले सेक्शन को देखना है। कौन कौन से? बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। या मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि वॉवल जितने हैं वो सब को छोड़ के बाकी सब क्या है, कॉन्सोनेंट है। ये व्यंजन है। हमें क्या है, इंग्लिश वाले सेक्शन को ही याद करना, मतलब इंग्लिश वाले को ही याद रखना है। तो क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, ड, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, हा, कस, त्र, ज्ञ, छतरी के छ। फिर से क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, कस, त्र, ज्ञ। मैंने व्यंजन में क का के ए बताया था, इसमें मात्रा जोड़ दिए तो ए हो गया। छोटी ई में आई, का में बड़ा की, का में छोटा कू, का में बड़ा कू, का में मतलब के, का में आई मतलब काय, का में ओ की मतलब कौ, का में आओ की मतलब कौ, का में अंक की मतलब कन, का में आह की मतलब कहा। आपको ये सारे चीज इस 12 खड़ी में मिल जाएंगे। मात्रा 11 होते हैं। कौन कौन से, इसको ध्यान से देखिएगा। अ, ई, उ, ए, आई, ओ, आओ, अन, भी बोलते हैं, आहा। फिर से अ, ई, उ, ए, आई, ओ, आओ, अन, आहा। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करें ताकि मेरे नए नए वीडियो आपको मिलते रहें। डिसलाइक भी करिएगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि मैं उस कमी को दूर कर सकूं। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।